अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारे भाई दोस्त खैरियत से होंगे। डेली की मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरी वीडियो देख लो, क्योंकि ये नहीं है मेरे पास वही जानवर होते हैं, मेरे अपने जानवर हैं। अभी मेरे पास 63 जानवर है, 60 और 3। ये 63 जानवर है माशाल्लाह। ये खस्सी 2 दांत बकरे हैं। जल्दी जल्दी आओ, क्योंकि अभी जानवर आपको जो भी मिलेगा ना 10-12 हज़ार बकरा सस्ता मिलेगा। रमजान के बाद 10-12 हज़ार बकरा महंगा मिलेगा, समझ आई। 2 दांत बकरे हैं, देख लो, गारंटी शुदा। ये देखो, ये देखो, गारंटी शुदा 2 दांत बकरे, कोई ऐप नहीं उसमें माशाल्लाह। ये दुम्बे चाचा देदा बेटी लाइक कर, जल्दी जल्दी लाइक कर इंशाल्लाह। सदर विराट है जानना दिखे थी वो तेरा भी दिल थे तेरे दोस्त माशाल्लाह। ये 63 बकरा है, 63। आपको जब प्राइस बताऊंगा ना आपका दिल भी खुश हो जाएगा, आपके दोस्तों का भी। इसमें 4-5 जानवर है। मक्खी चीनी है, राजनपुरी है, अबलक है, बीतल है, लालपुरी है। ये सारे माशाल्लाह सेहतमंद जानवर, एक्टिव जानवर है माशाल्लाह। लाइक शेयर कमी नहीं करनी। ये इंशाल्लाह आपको आज शाम को बैठो, सुबह पहुंच जाओ, कल आ जाओ इंशाल्लाह। ये लाट आप जल्दी जल्दी हासिल कर सकते हैं। ये बहुत हैवी, इनका वज़न का भी मैं मालूमात आपको दूंगा। जो इनके वज़न की वेट है ना 45 केजी तो 70 केजी तक वज़न है। 45 तो 70 केजी वज़न है इंशाल्लाह। सारे मोटे और सेहतमंद बीतल हैं, अबलक हैं, राजनपुरी है। लाइक शेयर कमी नहीं करनी। सदर विराट डेयरी पे आपको नई लाट दिखाएगा। ये नहीं है मेरे देख लो वीडियो किसी में मेरा वो मालूम है नहीं। सदर विराट के रेट बहुत अच्छे होते हैं, एक्टिव होते हैं, जानवर सस्ते देता है। क्योंकि सस्ते जानवर ना प्राइस भी उनकी इंशाल्लाह सस्ती होती है। मतलब ये राजनपुरी मैं इनको नहला दूंगा ना व्यापारी की तरह, ये कुकर का अंडा हो जाएगा। क्यों मैं नहलाता नहीं हूँ, क्योंकि नहलाने के साथ बकरा थोड़ा तकलीफ में आ जाता है, जल्द कच्ची कर जाता है। ये कुर्बानी वाला बकरा, इसको जितना भी आज़ाद खोल दे, आज़ाद पंछी के साथ ये उड़ेगा। बाकी 63 बकरा इंशाल्लाह जब मैं आपको रेट बताऊंगा ना आपका भी दिल खुश होगा, आपके दोस्तों का भी। लाइक शेयर कमी ना करें इंशाल्लाह। आप यार बहुत फायदा है। ये 3-3.5 महीने बड़े हैं। आप जो भी देखो काम कारोबार करें ना, ये बकरा 3 महीने रख ले, 3 महीने के बाद कुर्बानी पे सेल कर। आप 20 लाख लगाएं, 30 लाख लगाएं या 10 लाख लगाएं, वो आपका डबल हो जाएगा। 10 लगाएंगे 20 हो जाएगा, 20 लगाएंगे 40 होगा, 40 लगाएंगे 80 हो जाएगा। क्योंकि वो आधो का मुनाफा है। ये हलाल है रोजी। एक होता है पराफट वो सूद में शामिल होता है। ये एक हलाल दा रेट के मेहनत है तेरी, क्योंकि इनको जितना खवेते हैं उतना खटे से माशाल्लाह। ये वो चीज़ है, इनकी मेहनत करे थे माशाल्लाह, जितना इनकी सेवा करे थे ना, सेवा दे विच आप फायदा थे। ये देख, ये भी इस टाइम भी जिंदा वेट इसका 65 किलो होगा। 65 किलो जिंदा वेट होगा माशाल्लाह। बदल बकरेगा 2 दांत बकरा हैवी आउट क्लास। कम टू कम रेंज वाला ये कम टू कम बकरा ये है, तकरीबन 45 से 46 केजी है कम टू कम। बाकी सारे बकरे वजन वाले भारे बकरे हैं। मैं वैसे जगह थोड़ी है जिधर वीडियो बना रहा हूँ, बाहर थोड़ा रश वगैरह लगा हुआ था, इधर आया हूँ मैं। देखो मेरे जानवर बिल्कुल आउट क्लास जानवर है, कोई फार्मा नहीं दिखाएगा। लोग कैमरे आपको जूम करके दिखाएगा, मैं ज़ाहिर हाल चीज़ें दिखा रहा हूँ। तो भाई जब बाकी लाइक शेयर कमी नहीं करनी भाईजान। आपको अच्छे तो अच्छे जानवर, ओरिजिनल जानवर दिखा रहा हूँ। ये इनका जब रेट सुनेंगे ना आप बहुत खुश हो जाएंगे। ये सदर बिरा के जानवर हैं। इनको ये भी मेरी बात सुने, जो भाई मैं रेट दूंगा ना आप लोगों को जानवर पसंद आ गए सदर के ना, आप टोकन बयाना करा दे। ये लाट जल्दी हासिल कर ले। ये मैं वो जानवर दूंगा, ये मेरे डीजी खान के मंडिया में लेके जाओ ना, आपको 3-3, 4-4 हज़ार अभी भी रोजी देंगे भाई। मैं तो जानवर अपने मंडिया में नहीं लेके जाता, क्योंकि मंडिया में वो जानवर आता है जो बीमार होता है, या टीके लगा के आते हैं, या खुसरे होते हैं, ऐब नुक्स वाले। ये मेरे रिज़्क़ ऐब वाला तो नहीं है, मैं इनको मंडिया में ले जाऊँ। ये मेरे घर में बिकने वाली चीज़ है, मेरे हाथों में पले हुए जानवर है, ठीक है ना। इनका जब रेट सुनेंगे ना आपका दिल खुश होगा। अपना पैसा अपने मेहनत से हलाल की बरकत से डबल करें इंशाल्लाह। आप जितनी, ये नहीं आप लाट लो, जितनी किसी भाई को जरूरत है, 10 लेने हैं, 20 लेने हैं, 5 लेने हैं, जितना किसी की हस्ती है आप वो जानवर ये रखिए।
अपना पैसा अपना डबल करें, इनकी दुआ कटें। ये सारे नबी सोने भी बकरियां पालिया हैं, नबी पाल ने बकरी पालना सुन्नत रसूल है और इनका में बरकत है, बरकत वाले काम में बहुत सारा तो फायदा होंगे। आप एक गड्डी गिनते हुए, कार गिनते हुए या ट्रैक्टर गिनते हुए, ट्रक गिनते हुए आप आते हुए मैं शोरूम से खड़ा कर देवा, मकसद है आप 20 लाख 30 लाख ला देंगे 6 महीने बाद लाख रुपया रोजी उतरा के कमदा है। आप 20 लाख वाला सौदा 20 लाख का कारोबार ये रख, हलाल अल्लाह सुन्नत वाला कारोबार रख, 20 लाख का महीने 2 महीने बाद बेच तेरा 40-35 लाख रुपया पिया होती। इतना तो आपको मुनाफा मिलती है माशाल्लाह। चीज़ें भी देख, लाइक शेयर कमी नहीं करनी। एक चीज़ें मेरी वीडियो मिलिया नहीं पूछे से तो ठीक ना पूछे से आएगा मैं वीडियो ना बनवे सा। ये सदर बिरातों को अपना ज़ाती भी नंबर दे सी इंशाल्लाह। बेया मेरा नंबर स्क्रीन तो शो सी, नंबर मेरा लेकिन 0332 65 58 560। ये तो सरायकी ढोले सदर का नंबर ही वे, ठीक है ना। मैं को ढेर सारे लोग आदन सरायकी ढोला, ठीक है ना। मैं एक जट बंदा हाँ, मैं को उर्दू अद्धी सरायकी मैं हर शे मारी रखता। बाकी जानवरों में कमी पेशी कहना होती, जानवरों में कमी पेशी कहना होती माशाल्लाह। जानवर ते वो दिखे था इंशाल्लाह, तेरा भी दिल खुश होती, तेरे दोस्तों का भी। लाइक शेयर कमी नहीं करे मेरा वीर इंशाल्लाह। तेको जो रेट दसे था ना मेरे दोस्त का दिल भी खुश हो जासी तो मुहब्बत होती है। मेरे को लाटा वजह मेरे को कई फार्मर को लाटा कहने ना 63 बकरा है इंशाल्लाह। जल तेको रेट देसा ना तेरा दिल खुश हो रही। जल्दी जल्दी लाइक कर तो मेरा रेट सुन इंशाल्लाह। रेट के मतलब बाकी ये आप आज जुम्मे का रोज़ है, जुम्मे का रोज़ है इंशाल्लाह। कल हफ्तावार मंडी भी लगनी है मेरे दीदी खान। वैसे मंडियां वाले जानवर खरीदने के लिए आप ना जाओ, क्यों कोई जानवर साफ भी आ जाएगा। मंडी में दलाल वगैरह होते हैं, वो दलाल आपको फिर वो क्या कहते हैं टीका बोल, आपको दलालों के टीके से भी बचें। आप खुद देख के बात करें, जा कदर से रब्ता करें, या मेरा नंबर स्क्रीन पे शो होगा उस पर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपको जानवर मंडियां से भी सस्ते लेके दोगे। क्यों हम लोग हर बंदा जानता है भाई ये फार्म वाले बंदे हैं, क्योंकि साफ सुथरा जानवर लेते हैं। ये जानवर का पता नहीं है। हम कोई लोग ऐसे भी होते हैं हज़ारों में, हमें भी चूना लगा देते हैं। अभी जब हमें चूने लगते हैं ना, फिर हमें पता है, हम दूर से भी जानवर आएगा हमको पता लग जाए ये ऐसी गाल वाला जानवर। आप मंडियाँ भी आओ इंशाल्लाह, कल हफ्ते आओ, एतवार आओ, 2 दिन इंशाल्लाह आओ। ये लाट पूरी जल्दी जल्दी हासिल करो। सदर बिराई लाट दे 24 घंटे बैठा होगी, वीडियो कॉल करो, लाइव कॉल से आओ, जेरे वेले आओ इंशाल्लाह। सदर बिरा दे को 24 घंटे आटा टाइम 60-70 बकरा एक फार्म से कलर दे। ये तो मैं एक फार्म देखा है, क्योंकि हाल ही मैं बकरे की वीडियो रोकी पिया, क्योंकि बकरे भी मेरे को दे खेड़े, क्योंकि कुर्बानी का सीजन है। मैं बकरे मेरी अपनी ब्रीड है, ये कह नहीं मैं मुल घेना मंजे तू ये ना ना, मेरे अपने बकरे की ब्रीड है। आप हथ नाल खसी करे खड़ा, आप खुद पाली खड़ा, ठीक है ना। ये हूँ मेरे को मेरे अपने बकरे में मकसद मुनाफा है। जल्दी जल्दी लाइक करें इंशाल्लाह। अभी उन्हें रेट दे मतलब तो रेट दसेंदा पिया तेरा भी हाँ ठरती मेरे। जल्दी जल्दी एक घंटी वाले बटन को प्रेस कर, जल्दी जल्दी लाइक शेयर कर और कमेंट में अपनी राय का इजहार कर। अभी रेट सुनो इंशाल्लाह, आपका दिल खुश हो जाएगा। बाबा जी जल्दी लाइक कर तो मैं रेट बताऊँ। बाबा जी जल्दी जल्दी लाइक कर यार, मैं तेको रेट दसेंदा, लाइक कर। ओके कर लिया, लाइक कर लिया ना, नहीं करना लाइक बता दे यार, सदर बिरा वीडियो में नहीं आएगा ना। जल्दी लाइक कर इंशाल्लाह। ये पूरा 63 बकरा जो भाई लेगा ना इंशाल्लाह 63 बकरा आपको 45,000 के हिसाब से लगाऊंगा। 45,000 के हिसाब से ये 63 बकरा लगाऊंगा। अच्छा खासा मक्खी चीने, राजनपुरी, अबलक, बीतल, लैलपुरी, हर नस्ल का जानवर, हर कैटागिरी का जानवर और वजन वाले 45 केजी तो रख 70 केजी तक जानवर मौजूद है इस टाइम इसके अंदर। जो मैं बता रहा हूँ मुँह से निकाल रहा हूँ वो चीज़ का मैं गारंटी शुदा हूँ। जिस टाइम आज शाम को बैठ, सुबह पहुँच जा, कल पहुँच, जिस टाइम आज ये जानवर जल्दी जल्दी आप हासिल कर गए। हमारा नंबर दोबारा भी लिख ले, 0332 65 58 560। ये मेरा नंबर है। आप इंशाल्लाह किस टाइम आ जा, जो नहीं आ सकता गैर मुल्क बैठे, प्रदेश में बैठे, आप टोकन बयाना करा दे, कई यार दोस्त को भेजे, ये लाट जल्दी जल्दी आप हासिल कर दे 45,000 के हिसाब से। इंशाल्लाह दोबारा कल मिलूंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़। कितनी थी